हेलो दोस्तों, मेरी पेज में आपका स्वागत है। आज मैं कॉफलेट लॉजेंजेस के बारे में जानकारी देती हूँ। कॉफलेट लॉजेंजेस को मेनली गले में किचकिच या खराश, थ्रोट पेन, खांसी को कम करने के लिए उपयोग किया जाता है। कॉफलेट लॉजेंजेस को हिमालय ड्रग कंपनी मैन्युफैक्चर करता है। कॉफलेट लॉजेंजेस का एक बॉक्स के लिए 20 रुपीज़। इसमें 10 लॉजेंजेस आता है फ्रेंड्स। एक लॉजेंजेस को 2 रुपये पड़ता है। देखिए फ्रेंड्स, इसमें ट्रिकटू, कदीरा, हरीटकी, लवंगा, सूक्ष्मैला, दारुसिता आदि जड़ी बूटियों का मिश्रण से बनाया गया है। कॉफलेट लॉजेंजेस को गले की किचकिच या खराश, थ्रोट पेन, खांसी आदि को कम करने के लिए यूज किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, कॉफलेट लॉजेंजेस को मुंह में रखकर चूसना चाहिए। देखिए, दिन में 4 से 5 कॉफलेट लॉजेंजेस को यूज कर सकते हैं। इससे कोई साइड इफेक्ट नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।